नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल में स्वागत है। आज की वीडियो में हम एक ऐसे टेबल फैन की रिपेयरिंग करेंगे जो बिल्कुल बंद है। अगर आपके घर का फैन भी ऑन नहीं हो रहा है तो यह वीडियो आखिर तक ज़रूर देखें। सबसे पहले किसी भी रिपेयरिंग से पहले मेन सप्लाई बंद कर दें। सुरक्षा सबसे ज़रूरी है। अब सबसे पहले फैन के प्लग और पावर कार्ड को चेक। कई बार तार अंदर से टूट जाती है और फैन तक बिजली नहीं पहुंचती। मल्टीमीटर की कंटिन्यूटी से तार चेक करें। फैन की स्पीड बटन चेक करें। अगर बटन खराब है तो फैन के मोटर तक सप्लाई नहीं जाएगी। बटन खराब मिलने पर उसे बदल दें। अब फैन का पिछला कवर खोलें और अंदर की वायरिंग देखते हैं। कई तार जली हुई, ढीली या टूटी हुई तो नहीं है। अगर कोई वायर ख़राब मिले तो उसे सही तरीके से जोड़ दें, लेकिन इसमें कोई तार ख़राब नहीं है। अब कैपेसिटर चेक करेंगे। ये कैपेसिटर है। अगर कैपेसिटर ख़राब हो तो फैन पूरा बंद रहता है। वैल्यू देखकर नया कैपेसिटर लगा लें। अगर ख़राब है तो लगाना, नहीं तो मत लगाना पहले। अगर कैपेसिटर सही है तो अब मोटर की कॉइल चेक करें। कॉइल के मल्टीमीटर से रेजिस्टेंस मापें। अगर कॉइल ओपन है तो मोटर की वायरिंग करनी पड़ेगी। अब थर्मोफ्यूज चेक करें। कई फैन में मोटर के अंदर फ्यूज लगा होता है। यह खराब होने पर मोटर तक बिजली नहीं पहुंचती। इसके बाद वायरिंग और शॉर्ट चेक करें। अगर बेयरिंग जाम है तो मोटर घूम नहीं पाएगी। बेयरिंग साफ करें या ज़रूर हो तो नए लगाएं। अब सभी कनेक्शन दोबारा अच्छी तरह जोड़ें। स्क्रू कस दें और फैन को वापस असेंबल करें। अब फैन को बिजली से जोड़कर टेस्ट करें। अगर फैन सही चल रहा है तो रिपेयरिंग सफल रही। अगर सभी फैन चालू नहीं हो तो मोटर की कॉइल या अन्य पार्ट की जगह से जांच करिए। दोस्तों, इस तरह आप घर पर ही टेबल फैन की सामान्य खराबियों को पहचानें और ठीक कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको बिजली के काम का अनुभव नहीं है तो किसी योग्य टेक्नीशियन की मदद लें। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो और कुछ नया सीखने को मिला है तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें कि अगली वीडियो किस रिपेयरिंग पर चाहिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाइए। धन्यवाद। मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई इलेक्ट्रीशियन रिपेयरिंग के साथ।